पीस लिया है। अगर आपके पास कूटने वाला नहीं हो तो आप इसे जो है मिक्सी में भी पीस सकते हैं, पाउडर बना सकते हैं, कूट सकते हैं या सिलबट्टे में पीस सकते हैं, किसी में भी आपको पाउडर बनाना है। ये देखिए बिल्कुल पाउडर बन गया है। इस पाउडर को अब कितनी मात्रा में डालना है, मान लीजिए कई बार आपने पाउडर है आपके पास और मिर्ची आपने नहीं ली है। अब ये है देसी घी, ध्यान रखिएगा घी देसी ही लेना है, तेल वगैरह नहीं चलेगा। देसी घी आप ले ले, हाथ का निकला हुआ तो सबसे बेस्ट है। आपको पता है गाय का घी और काली मिर्ची, अगर काली मिर्ची को हम गाय के घी के साथ लेते हैं तो वो ज़्यादा फायदेमंद होती है, गर्म नहीं करती है, जो उसका इफ़ेक्ट है बहुत अच्छा लगता है। हम थोड़ा सा घी को पिघला लेते हैं, ज़्यादा धुआंधार गर्म नहीं करेंगे, सिर्फ पिघलाएंगे। इसे गर्म करेंगे तो ज़्यादा फिर दिक्कत हो जाएगी लेने में। बस हल्का सा आप गुनगुना करें और बस हम गैस की